इसमें मैं बात करूँगा स्पेशली हमारे घरों में लोगों ने डॉग कैट यानी कुत्ता बिल्ली रखे होते हैं और उनकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होते हैं। पिछले दिनों में मेरे पास एक पेशेंट आती रही है, एक बच्ची थी यंग एज, तो उसको एज़मा डायग्नोज हुआ, उसको प्रॉपर ट्रीटमेंट भी चल रही थी, लेकिन उसकी बार बार वर्सनिंग हो रही थी, बार बार उसको खांसी हो रही थी, मतलब ठीक हो जाती थी दोबारा फिर हो जाती थी। तो इस तरह के केसेस में हम इन्वेस्टिगेट करते हैं कि तो पता चला कि उनके घर में उसने शौक से बिल्ली पाली हुई है, उसके घर में कैट्स हैं, एक दो उसने रखी हुई हैं अच्छी सी। अब इसमें अगला क्वेश्चन होता है कि ये कैसे कर सकती हैं और क्यों करती हैं। अब इसमें याद रखें जो ये बिल्लियाँ और कुत्ते, इसमें दोनों ऐड कर लें, दोनों में सेम ही होता है। इनके फर्ज होते हैं, फर्ज मतलब छोटे छोटे जो बाल होते हैं इनके ऊपर, इनके मुंह के ऊपर, वो जो बाल्स हैं वो कुछ तो आपको नज़र आ रहे हैं, कुछ बड़े फाइन लेवल के होते हैं जो उनके स्पेशली स्किन से आते हैं, और वो डैंड्रफ हम कहते हैं, जो उसका हिस्सा बन जाते हैं आपके एनवायरनमेंट का, आपका माहौल का, और नंगी आँख से नज़र भी नहीं आते, मतलब वो माइक्रोस्कोप लेवल के होते हैं, इस तरह आप समझ लें। तो जिनके घर में इस तरह पालतू जानवर हैं उनके ये जो छोटे छोटे फारे हैं और स्पेशली उनके फजलात हैं यानी फाजल मादा फीकल मैटर, वो भी कहीं ना कहीं उस हवा में शामिल हो जाता है और ये ख़ास किस्म की और बड़ी ज़बरदस्त किस्म की एलर्जी करते हैं यानी सांस की नालियों के अंदर। तो जब ये इरिटेट करते हैं उसकी वजह से बार बार आपको खांसी के अटैक आते हैं और बार बार सांस का मसला होता है, उसके बावजूद के प्रॉपर इलाज कर रहे हैं। अब अगली बात है कि इसको किस तरह आप कर सकते हैं, किस तरह पता लगा सकते हैं कि ये मसला हुआ है। तो अगर आपको प्रॉपर एज़मा है या खांसी वाला दमा है, आप प्रॉपर इलाज कर रहे हैं, उसके बावजूद अगर कंट्रोल नहीं हो रहा तो उसमें ट्रिगर फैक्टर में हम देखते हैं, और ये सबसे स्ट्रॉन्ग ट्रिगर फैक्टर है इसका बिल्ली का। ये इतना स्ट्रॉन्ग है कि अगर आप घर से फॉर एग्जांपल हम फ़र्ज़ कर लें कि आज बिल्ली निकाल देते हैं अपने घर से, वो उसको निकाल देते हैं, उसके बावजूद तकरीबन 5 से 6 महीने तक उसके जो छोटे छोटे ज़र्रों की मैं बात कर रहा हूँ, फ़र्ज़ की बात कर रहा हूँ, वो घर में मौजूद रहते हैं और वो एलर्जी करते रहते हैं। यानी इतना सख्त लेवल है इसकी एलर्जी का, आप इससे अंदाज़ा लगा। और ये डॉक्यूमेंटेड चीज़ें हैं, ये कोई हवाओं में बात नहीं कर रहा, इस पर प्रॉपर रिसर्च हुई और इसकी डॉक्यूमेंटेड चीज़ें हैं। तो इसमें अगली बात है कि इसका इलाज क्या किया जा सकता है। अब इसका इलाज ये है कि अगर आपको इस तरह का प्रॉब्लम नहीं है तो भी आप कोशिश करें कि ना रखें। हाँ, अगर रखना भी है तो किसी खुली फ़िज़ा में, आपके घर में नहीं होनी चाहिए, खुली फ़िज़ा में, और आपका कम से कम उसके साथ एक्सपोजर हो। लेकिन अगर आपको खांसी है, सांस का मसला है, किसी किस्म की कोई एलर्जी है, तो आप इससे परहेज़ करें और उनको निकाल दें, तो आपका एक प्रॉपर इलाज हो सकता है। लेकिन अगर आप उनको नहीं निकालेंगे तो आप इस तरह समझिए कि आप टाइम पास कर रहे हैं मेडिसिन लेके, जो कि एक लिमिट क्रॉस करने के बाद आपको एक मुश्किल दमा हो जाएगा, फिर आप किसी किस्म को कोई इसमें फ़ायदा नहीं होता। तो अगर हम समराइज़ करें आखिर में बात को, तो अगर आपको एज़मा अगर नहीं भी है तो आप कोशिश करें कि इनसे बचें, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा एलर्जी करती हैं, कुत्ता और बिल्ली। इनके जो छोटे छोटे इनके बाल होते हैं और इनका जो फीकल मैटर होता है, और अगर आपको प्रॉपर डायग्नोस्ड केस है एज़मा का, एलर्जी का, तो फिर तो आपने 100% बचना है। आप फ़ौरन घर से निकालें, और अगर आप इसको निकाल देंगे तो फिर भी 4-5 महीने पॉसिबिलिटी है आपको उसके अटैक आते रहें। अगर नहीं निकालेंगे तो डेफिनेटली आप जितनी भी मेडिसिन ले रहे हैं वो टाइम पास का काम करेगी और आपकी चीज़ें कॉम्प्लिकेट होंगी, और एक लिमिट पे जाकर फिर मुश्किल दमा बन जाता है, फिर इसका कोई फ़ायदा नहीं होता अगर आप इसको निकाल भी दें। और अगर फॉर एग्जांपल कुछ केसेस होते हैं कि बच्चे फॉर एग्जांपल अगर रखे हुए वो बिल्कुल नहीं मानते, तो उसमें आप ये कर सकते हैं कि किसी खुली फ़िज़ा में रखें, बंद घर में नहीं होना चाहिए, और बच्चों को कम से कम एक्सपोजर हो। और तीसरा ये किया जा सकता है कि इसमें आपका क्रॉस वेंटिलेशन का सिस्टम रखें घर में, कि उसमें विंडोज़ में से एयर 180 के एंगल पे आमने एग्जॉस्ट के सामने विंडो होनी चाहिए, ताकि वो प्रॉपर एक एयर का एक्सपोजर है और प्रॉपर उसमें जो है वो सूरज की किरणें आते रहें। तो फिर भी काफ़ी हद तक चीज़ें डाइल्यूट हो जाती हैं, लेकिन ये गुजारा करने के लिए कह रहे हैं, अदरवाइज़ इनको निकालना ज़रूरी है। तो आपने कमेंट्स में ये बताना है कि कभी आपने इस तरह का कोई केस देखा है जो कि पालतू इन जानवरों की वजह से उसको एलर्जी हुई है और वो अभी तक कंट्रोल नहीं हो रहा। इसके अलावा आप चाहते हैं किसी और टॉपिक पे वीडियो बनाया जाए, मोस्ट वेलकम, आप कमेंट्स में लिखें, मैं कोशिश करूँगा कि आपको रिप्लाई करूँ। अल्लाह ताला आपको और आपके घर वालों का आमीन। अल्लाह हाफ़िज़।